मैम टुडे सुमित इज हैविंग हिज बर्थडे, सुमित चौधरी। ओके सुमित चौधरी, हैप्पी बर्थडे। टुडे इज सुमित चौधरीज बर्थडे, सो हैप्पी बर्थडे सुमित। ओके शैल आई स्टार्ट द क्लास? स्क्रीन इज विजिबल टू ऑल, सबको नजर आ रही है ना? से यस। ओके यस मैम। ओके सी द स्क्रीन, द चैप्टर 5 कोल एंड पेट्रोलियम एंड चैप्टर 4 व्हाट अबाउट द एंड डोंट आस्क द अबाउट द चैप्टर 4 बिकॉज एक्सरसाइज पार्ट वी हैव डन इन द प्रीवियस क्लास द लास्ट क्लास एंड ऑल दीज एक्सरसाइज पार्ट एंड क्वेश्चन आंसर्स यू विल गेट फ्रॉम ई पोर्टल, ई पोर्टल से मिल जाएगा आपको, यू विल चेक। लेट स्टार्ट द नेक्स्ट चैप्टर इन टू डेज में, 1-2 days में आपको मिल जाएगा, अपलोड कर देंगे हम, राइट? तो आपको 1-2 दिन में आपको चैप्टर 4 के और ऑल द क्वेश्चन यू विल गेट फ्रॉम द ई पोर्टल अबाउट द चैप्टर 4, राइट? सो शैल आई स्टार्ट द चैप्टर 5, दैट इज द नेम इज कोल एंड पेट्रोलियम, द चैप्टर 5 कोल एंड पेट्रोलियम। सो वी विल डिस्कस इन दिस चैप्टर अबाउट द कोल इन डिटेल एंड पेट्रोलियम। But before this, in this chapter, we will learn about the coal and petroleum. But we use various materials to fulfill our needs. The sources from which we get these materials are known as resources. ये chapter तो coal और petroleum के बारे में है, but what are the resources? जो भी हमें needs होती हैं, हम उसको fulfill करने के लिए कहीं ना कहीं से किसी source से हम उस चीज को मिल लेते हैं. So the sources from which we get these materials, these basic needs are known as resources. Air, water, plants and fuels are some of the most common resources. Some of them are natural and some are man-made. Kuch to natural hai aur kuch manushya ke dwara banaye hue hai. These resources, jo bhi humko materials, jis bhi materials ki humko need hoti hai, तो हम उनको जहां से प्राप्त करते हैं उसको रिसोर्सेज बोलते हैं, दीज सोर्सेज आर कॉल्ड रिसोर्सेज। एंड कुछ तो हमको नेचुरल तरीके से मिल जाती है एंड सम आर मैन मेड। सो इन दिस चैप्टर वी विल लर्न कोल एंड पेट्रोलियम। सो द फर्स्ट टॉपिक इज नेचुरल रिसोर्सेज। नेचुरल रिसोर्सेज, व्हाट आर द नेचुरल रिसोर्सेज? इट इज क्लियर विद द नेम नेचुरल, जो प्रकृति की तरफ से मिलते हैं रिसोर्सेज। Natural resources refer to the things that exist freely in the nature for human use and don't necessarily need to action of the mankind for their generation and production. Unke generation aur production ke liye manush ki avashyakta nahi hai, wo hame exist karte hain hamare nature mein. Natural resources wo hote hain, wo sari cheeze refer karte hain jo hame nature mein prakriti mein exist karti hain freely, yani free of cost for the human being, for the human use. Right, the generation for the production, there is no need to mankind. The key excepts of the natural resources is that they detect the survival of the humans and the other life forms on the earth. These resources included land, rocks, forests yeah, vegetation karte ho, water, you will get water from ocean, lakes, streams, seas, rivers, etc. And fossil fuels also. Animals कौन से मिलते हैं? Fish, wildlife and domestic animals, minerals, sunlight, air. These are the resources you will get from the nature. आपको air, sunlight, इन सब के लिए क्या calls देनी पड़ती है? No ना? Yes, these are the natural resources and these are exist freely in the nature. We will discuss one by one in detail. Some example of the natural resources are air, which provides wind energy. एक natural resources air है. Air हमेशा हमें मिलती रहती है from the nature से. Which provides a wind energy. उस हवा में भी क्या है? Energy है. They provides wind energy. और wind energy से हम बहुत से काम करते हैं. Coal also, the another example is coal, which acts as an input for electricity. Electricity के लिए use करते हैं. Forest, which provides paper, wood, various medicines also we will get from the forest. From the trees, water, which is used for the drinking purpose and production of the hydroelectricity.
एंड इलेक्ट्रिसिटी के लिए भी हमको वाटर की जरूरत पड़ती है फॉर द ड्रिंकिंग पर्पज दैट इज ओके फॉर द हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी एनर्जी वी नीड द वाटर सनलाइट मिलती है हमको सनलाइट दैट इज यूज फॉर द ड्राइंग क्लोथ फोटोसिंथेसिस एंड सोलर एनर्जी इन द फोटोसिंथेसिस प्रोसेस वी नीड द सनलाइट एंड सनलाइट इज ऑल्सो एग्जाम्पल ऑफ द नेचुरल रिसोर्सेज ऑल दीज आर द एग्जाम्पल ऑफ नेचुरल रिसोर्सेज They are known as natural resources because they provide for the basic of a life on the earth. Hamare earth par, my earth planet par basis, hamara base hai life ka. Life exists on the earth because of these, all these natural resources. Because sunlight hai, air hai, atmosphere hai. Otherwise we cannot survive on the earth. Right? It is from the natural resources that humans obtain and produce the components and materials found within our environment. Every artificial product, jo bhi artificial product hota hai, it is made from the natural resources also. Jo artificial product hota hai, usko banane ke liye bhi hume natural resources chahiye hote hain. The material may be used as they occur naturally or may be transformed in the other forms. How? Koi bhi cheez aap artificial banate ho, देन उसको मटेरियल के लिए जरूरत पड़ती है या आप नेचुरली नेचुरल रिसोर्स यूज करते हो अदरवाइज को ट्रांसफर करके अदर फॉर्म में यूज करते हो हाउ यू विल डिस्कस इन द लेटर फर्स्ट यू विल डिस्कस द नेचुरल रिसोर्सेज नेचुरल रिसोर्सेज आर अवेलेबल टू अस हमारे सबके लिए अवेलेबल है द ब्रॉडेस्ट क्लासिफिकेशन ऑफ द रिसोर्सेज इज डन ऑन द बेसिस ऑफ देयर रेप्लेनिशिंग एबिलिटी रेप्लेनिशिंग एबिलिटी मतलब उसकी रीयूज करने की एबिलिटी जो हम नेचुरल रिसोर्सेज पढ़ रहे हैं वी आर जस्ट यस एक्सप्लेन आई एम एक्सप्लेनिंग द नेचुरल रिसोर्सेज जो हमें नेचर की तरफ से मिलते हैं इट इज अवेलेबल ऑन द अर्थ इज अवेलेबल फॉर टू ऑल ऑफ अस इनका क्लासिफिकेशन भी हम करते हैं किस बेसिस पर ऑन द रेप्लेनिशिंग एबिलिटी लेट अस टेक अ लुक एट दीज टू क्लासिफिकेशन द मेन चैप्टर स्टार्ट्स फ्रॉम हियर फर्स्ट क्लासिफिकेशन जो नेचुरल रिसोर्सेज का हम लोग मतलब जो क्लासिफिकेशन करते हैं ऑन द बेसिस ऑफ रेप्लेनिशिंग एबिलिटी रेप्लेनिशिंग मतलब जो जिस चीज को हम रीयूज कर सकें द फर्स्ट क्लासिफिकेशन इज रेन्यूएबल रिसोर्सेज और नॉन एग्जॉस्टिव रिसोर्सेज और वर्ड लगा इट मींस यू कैन से यू कैन कॉल रेन्यूएबल रिसोर्सेज और नॉन एग्जॉस्टिव रिसोर्सेज आई विल टेल यू इन डिटेल ऑल्सो एंड द सेकेंड क्लासिफिकेशन इज नॉन रेन्यूएबल रिसोर्सेज और एग्जॉस्टिव रिसोर्सेज Right. So we will discuss one by one, renewable and non-renewable. See the definition of the renewable resources and non-renewable resources. See the screen, the definition of the renewable resources and non-renewable resources. The renewable resources, definition of the renewable resources are in the very simple language. Are resources which can be replenished or reused. It means it will never run out. Kabhi jati nahi, khatam nahi hoti. It means it will never run out. A renewable sources, a resources, wo resources hote hain which can be replenished, jo replenish kar sakte hain aur reuse kar sakte hain usko. You can use it again and again. It means it will never run out. And the definition of the non-renewable resources is, you can see the screen, This type of resources cannot be replenished. This type of resources cannot be reused. Once it has been used, you cannot make it again. You cannot make rebuild. फिर से नहीं बना सकते उसको reuse नहीं कर सकते हो Because once you have already used, अगर कोई आपने non renewable resources use किया you cannot make it again. अब फिर से नहीं बना सकते हो फिर से reuse नहीं कर सकते हो The simple definition of the non renewable resources are is this type of resources cannot be replenished because replenishing property ke aadhar pe hi hum isko classification kiya hai maine renewable resources or non renewable resources what are the example of renewable and non renewable resources the examples are renewable resources first you can see water crops right solar energy wind energy tidal energy जो हमें समुद्र की लहरों से मिलती है दीज आर द रिन्यूएबल रिसोर्सेज राइट हम इसको एक बार यूज करके फिर से यूज कर सकते हैं दिस इज एग्जिस्ट इन द नेचर वाटर क्रॉप्स राइट
all this geothermal, solar energy, wind energy, hawa chalti rehti hai, tidal energy also. We can use water ki water energy ko use kar sakte hain, hawa ki solar energy, sunlight se solar energy use kar sakte hain in many ways, right? So these are the examples. Non-renewable resources, coal, petroleum, natural gases, etc. Once you have already used, agar ek baar aap use kar lo non-renewable resources ko, then you cannot rebuild again. फिर से आप उसको एक बार जो चीज यूज कर ली उसको हम फिर से रीयूज नहीं कर सकते हैं, राइट? जितना आपने कोल वेस्ट कर दिया वो हो गया, पेट्रोलियम जितना यूज कर लिया फिर से आपको अगर पेट्रोलियम यूज होते हो फिर से आप दोबारा दूसरा लोगे, बट यू कैन नॉट रीयूज इट. सो दैट इज वाई द नेम सजेस्ट नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज, राइट? और रिन्यूएबल सोर्सेज की जो सप्लाई होती है वो अनलिमिटेड होती है, और नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज की अनलिमिटेड नहीं होती है, वो लिमिटेड होती है उनकी सप्लाई. तो दिस आर वेरी सिंपल लैंग्वेज. एंड व्हाट इज द प्रेजेंस ऑफ द रिन्यूएबल रिसोर्सेज एंड नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज? रिन्यूएबल रिसोर्सेज दे आर प्रेजेंस अनलिमिटेड क्वांटिटी में रहती है, इनकी सप्लाई, इसकी प्रेजेंस अनलिमिटेड क्वांटिटी मीन्स इनकी सप्लाई अनलिमिटेड होती है, बिकॉज विंड, वाटर, दीज आर द अनलिमिटेड इन द अर्थ, राइट? नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज, इनकी प्रेजेंस लिमिटेड क्वांटिटी में रहती है, तो हमें लिमिटेड क्वांटिटी में यूज करना चाहिए, वेस्ट नहीं करना चाहिए नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज को. तो प्रेजेंस इज रिन्यूएबल रिसोर्सेज अनलिमिटेड क्वांटिटी, एंड द प्रेजेंस ऑफ द नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज लिमिटेड क्वांटिटी. ओके, नाउ वी विल डिस्कस वन बाय वन रिन्यूएबल रिसोर्सेज ऑफ द नॉन एग्जिस्टिव रिसोर्सेज, राइट? हमारे एनवायरमेंट में जो भी चीजें हम जिनको यूज करते हैं, वी कैन यूज रेप्लेनिश. When we are talking about the classification of the resources, we will first see the renewable resources. सबसे पहले renewable resources के बारे में पढ़ते हैं. See this, right? So we are just explaining. I am going to explain the first renewable resources. These are the difference between in the definition and example. But what are the examples of renewable resources? When we are talking about the classification of the resources, we will first see the renewable resources. Renewable resources are those resources that can be replenished, I told you, or renewed naturally over the time. Air, water, wind, solar energy, etc. All are the renewable resources. Renewable resources can be easily renewed by the nature. फिर से बनाए जा सकते हैं, फिर से reuse कर सकते हैं. For example, first, solar energy. I'm giving the example in detail also. Solar energy, right? मैं zoom कर रही हूँ screen को, you can see this screen also as well as listen to me also. Solar energy, हम renewable resources पढ़ रहे हैं, right? These are the example. First, solar energy. Sun is a big source of energy. Everybody knows that sun बहुत बड़ा है and it's a very big source of energy. We get energy from the sun in the form of solar energy. The energy that we get from the sun is called solar energy. All the natural phenomena like the flowing of the wind, water cycle, photosynthesis, etc. are the possible only due to the solar energy. Bina sunlight ki absence, bina sunlight ke hum ye sab cheeze possible hi nahi. Photosynthesis, water cycle, wind, ye kuch bhi possible nahi hai without sun, without solar energy. It's possible only due to the solar energy. क्या आप फोटोसिंथेसिस कर पाओगे विदाउट सन? इन द प्रीवियस क्लासेस, इन द अर्लियर क्लासेस आप पढ़ चुके हो कि आप सोलर फोटोसिंथेसिस में सनलाइट की प्रेजेंस जरूरी होती है. नाउडेज सोलर एनर्जी इज बीइंग यूज्ड टू कुक फूड आल्सो. हमको भोजन बनाने में भी यूज हो रही है सोलर एनर्जी. इन द लार्ज स्केल पे हम सोलर एनर्जी को आजकल यूज कर रहे हैं विद द हेल्प ऑफ सोलर कुकर्स, हीटर, हीटर वाटर, लाइट स्ट्रीट, pump water for irrigation fields, for irrigating the fields also, खेतों को सिंचाई करने के लिए पानी देने के लिए भी हम जो है सोलर एनर्जी को यूज कर रहे हैं. इन द टूल्स ऑल्सो, राइट? सो वी यूज द सोलर एनर्जी nowadays. Next is hydro energy. Hydro, it is clear with the name, it is suggested by the name hydro. Hydro means water. Water is very important natural resources. Water is also important natural resources है. All the living organisms need water to live. Everybody knows that. Sea living organism ko the basic need kya hamara?
water to live. जिंदा रहने के लिए पानी चाहिए. Humans need water for many purposes, such as drinking, cleaning, cooking, and for growing the crops also. इन सारे पर्पस के लिए हमें पानी की जरूरत पड़ती है. Water flowing into the river or water stored in the dam is source of hydro energy. It's a source of hydro energy. ये पानी की एनर्जी है, it's called hydro energy. The simple method to use hydro energy is to convert into the electric energy. हम सिंपल जो पानी की एनर्जी हाइड्रो एनर्जी को सिंपल मेथड्स में कैसे यूज कर सकते हैं, हम कन्वर्ट कर देते हैं हाइड्रो एनर्जी को, इज टू कन्वर्ट इनटू द इलेक्ट्रिक एनर्जी. राइट, जो हम इलेक्ट्रिसिटी यूज करते हैं, इट इज मेड बाय द वाटर, हाइड्रो एनर्जी. पानी की हाइड्रो एनर्जी से हम इसको कन्वर्ट करते हैं इलेक्ट्रिक एनर्जी में, एंड वी यूज इलेक्ट्रिसिटी राइट एवरीवेयर. तो दिस इज ऑल्सो रिन्यूएबल रिसोर्सेज. द थर्ड इज विंड एनर्जी. I'm coming back to you. Everyone is getting out. In between, I am just coming back. मैं वापस आ गई अपने explanation के बीच में. Everyone is getting out and screen is visible and my voice is coming to all. Right? Yes? Okay. Arshad Singh is. Ayusha and Anya, they are joining now. So come on time, Anya and Ayush. So come back to the point. See the screen. Wind energy, hydro energy is done. Now wind energy. It is suggested with the name wind energy. यानी हवा में भी energy है, right? We use the wind energy also in many ways. Wind are constantly being created in the nature. हमारी nature में है. The windmill is also source of electrical energy. जो windmills बनाए जाते हैं. In the previous classes you have already learned about the windmill. Windmill is the source of electrical energy. These windmills are generally established only at the place where the most of the days in a year experience strong winds. हम windmill वहाँ establish करते हैं generally जहाँ पर पूरे साल हवा चलती ही रहती है, experience होती है strong winds, right? Because हमें wind energy use करनी है तो हम थोड़ी ऊंची वाली place पर जहाँ पर हवाएं चलती रहती हैं पूरे साल भर, we have to generate or establish the windmills in those places. Only at that places. The energy from this wind is used for the grains, pumping water to produce electricity. In India, many windmills have been set up in the different places such as Tamil Nadu, Maharashtra, Rajasthan, Kerala, West Bengal, and Gujarat also. In these places, we have to already has been established. These have been set up in the different places. Alag-alag jagah par ye set up ho chuke hain windmills. और जब विंड मिल्स में जब विंड चलती है, बहुत तेज हवाएं स्ट्रॉन्ग हवा चलती है, तो विंड मिल से जो विंड एनर्जी प्रोड्यूस होती है दैट इट कन्वर्ट इनटू द इलेक्ट्रिकल एनर्जी. हम विंड एनर्जी को फिर वापस कन्वर्ट कर देते हैं इलेक्ट्रिक एनर्जी. सो ये मेथड नहीं है हमारे कोर्स में कि विंड एनर्जी उसमें कैसे कन्वर्ट होती है, बट वी यूज द विंड एनर्जी राइट. ये एक रिसोर्स है इलेक्ट्रिकल एनर्जी, क्योंकि हम विंड एनर्जी को कन्वर्ट कर देते हैं इलेक्ट्रिकल एनर्जी. सो विंड मिल इज अ सोर्स ऑफ बेसिकली इलेक्ट्रिकल एनर्जी. हम हवा की एनर्जी को इलेक्ट्रिसिटी बनाने में यूज करते हैं. गॉट इट? सी द स्क्रीन. सो नेक्स्ट इज बायोगैस. बायोगैस इज अ टाइप ऑफ फ्यूल. अब ये भी हम बनाते हैं द टाइप ऑफ फ्यूल. एक फ्यूल का टाइप है कैसे, विच इज द मिक्सचर ऑफ द गैसेस सच एज मिथेन, कार्बन डाइऑक्साइड, हाइड्रोजन एक्सेट्रा, विच इज ऑब्टेन बाय द डीकम्पोजिशन ऑफ द एनिमल. ये कैसे मिलती है, विच इज ऑब्टेन, कहाँ से प्राप्त होती है, बाय द डीकम्पोजिशन ऑफ एनिमल. जब एनिमल अपना डिकम्पोज करते हैं, हम अपने अपने बॉडी से वेस्ट प्रोडक्ट बाहर निकालते हैं, सच इज ऑब्टेन बाय द डिकम्पोजिशन ऑफ द एनिमल एंड प्लांट वेस्ट लाइक एनिमल डंग. जो एनिमल डंग होती है, आपको मालूम है व्हाट इज अ डंग, एनिमल डंग विद द हेल्प ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स. हम डंग में माइक्रो ऑर्गेनिज्म की हेल्प से एंड द प्रेजेंस ऑफ वाटर, वाटर के प्रेजेंस में माइक्रो ऑर्गेनिज्म की हेल्प से एनिमल डंग से हम बायोगैस बनाते हैं विद द हेल्प ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिज्म. इट इज यूज एज अ फ्यूल. उसके बाद उसको फ्यूल की तौर पे यूज किया जाता है इन अ गैस स्टोव में, स्पेशली इन द रूरल एरियाज, जहाँ गांव और रूरल एरियाज है वहां पर, जहाँ पर मतलब यानी कि जहाँ गैस कुकिंग, जहाँ पर हम ये जो आजकल की जो हम लोग इलेक्ट्रिक स्टोव यूज कर रहे हैं, जो गैस यूज कर रहे हैं, एलपीजी गैस यूज कर रहे हैं, दीज आर नॉट अवेलेबल इन द रूरल एरियाज. तो वो लोग क्या करते हैं, अ
अपने स्टोव में क्या यूज करते हैं, एनिमल डंग को यूज करते हैं, उस फ्यूल को यूज करते हैं, राइट, बायोगैस को यूज करते हैं. मैम प्लीज टेल अस व्हाट इज विच चैप्टर इज कमिंग इन द असेसमेंट. वैष्णवी गोस्वामी जो हम चैप्टर पढ़ा चुके हैं द प्रीवियस लास्ट वीक जो हमने चैप्टर पढ़ाया था, विच चैप्टर इज चैप्टर 4, राइट, तो वो असेसमेंट में आएगा. चैप्टर 5 इज रनिंग ना, तो हाउ कैन वी गिव दिस. मैं चैप्टर 4 कैसे दे सकती हूँ, चैप्टर 3 विल कम और नो वॉट एवर इन द जुलाई सेक्शन. जो जुलाई सेक्शन में हमने पढ़ा चैप्टर 4 ओनली दिस, क्योंकि अबाउट द चैप्टर 1, 2, 3 वर्कशीट हैज बीन गिवन. वर्कशीट जो अपलोड हो चुकी है, यू हैव टू टेक अ वर्कशीट फ्रॉम द ई पोर्टल, राइट. जो भी क्वेश्चन है वैष्णवी, यू विल डिस्कस इन द लास्ट 10 मिनट्स, राइट. तो चैप्टर इज गोइंग ऑन, डोंट डिस्कस नाउ. ओके, कम ऑन द पॉइंट. द स्क्रीन इज विजिबल फॉर ऑल, राइट. सो कम ऑन द पॉइंट, आई एम कमिंग बैक टू द स्क्रीन. बायोगैस, बायोगैस इज ऑल्सो रिन्यूएबल रिसोर्सेज. इट इज यूज एज अ फ्यूल इन द गैस स्टोव, स्पेशली इन द रूरल एरिया. गॉट इट. द नेक्स्ट पॉइंट इज वुड. Fifth point, wood. Wood is an ancient and traditional source of energy. It is mainly is a mixture of many carbohydrate compounds. Wood is used to cook food. आप भोजन बनाने में लकड़ियाँ use करते हो, पुराने जमाने में लकड़ियाँ, पहले कोयला, then उस पर biogas and animal dung use होते थे, और लकड़ी भी use होती है, wood भी use होती है. Wood is used also to cook food. It leads to deforestation and pollutes air also. तो इसकी वजह से क्या हुआ, डिफॉरेस्टेशन हो रहा है. अगर हम ज्यादा वुड कुकिंग फूड में यूज करने लगेंगे तो डिफॉरेस्टेशन हो जाएगा. इट लीड्स टू डिफॉरेस्टेशन एंड पॉल्यूट द एयर ऑल्सो. इन इंडिया स्टिल इन मैनी विलेजेस, इंडिया में अभी भी कुछ विलेजेस में दे आर यूज एज अ वुड. यस, वुड यूज कर रहे हैं टू कुक द फूड एवरी डे वाइल हैविंग इल इफेक्ट्स ऑन द एनवायरमेंट ऑल्सो. जबकि ये एक बहुत गलत इफेक्ट दे रहा है एनवायरमेंट में, बिकॉज पॉल्यूटेड हो रही है हमारी जो एयर पॉल्यूशन हो रही है लकड़ी के जलने से, जो धुआं निकलता है, वॉट एवर. इट इज ऑल्सो हार्मफुल टू ह्यूमन हेल्थ ऑल्सो. सो वुड इज ऑल्सो अ ट्रेडिशनल सोर्स ऑफ एनर्जी. लेकिन वुड जो है और मैनी पर्पज से यूज हो रहा है, दिस ऑल्सो अ रिन्यूएबल. लेकिन हम तभी कह सकते हैं वुड इज अ रिन्यूएबल रिसोर्सेज इन माई पॉइंट ऑफ व्यू, अगर हम मोर एंड मोर प्लांट ग्रो कर रहे हैं, अगर हम वुड यूज कर रहे हैं, डिफॉरेस्टेशन कर रहे हैं, तो हमें प्लांट भी ग्रो करने ऑन दिस बेसिस पे. अगर हम रेगुलर बेसिस पे प्लांट भी ग्रो कर रहे हैं, ट्रीज ग्रो कर रहे हैं, हम ट्री को प्लांट कर रहे हैं, इन दैट केस, इन दैट बेसिस पे हम कह सकते हैं कि वुड इज अ रिन्यूएबल रिसोर्सेज. लेकिन अगर हम वुड को यूज करते रहेंगे, डिफॉरेस्टेशन करते रहेंगे, सो वुड किसी ना किसी दिन तो खत्म हो जाएगी. फॉरेस्ट आर अपने, यस, इट हैज बीन एग्जॉस्टेड. तो वुड हम रिन्यूएबल रिसोर्सेज है, लेकिन ऑन द बेसिस ऑफ दैट कि अगर हम रेगुलर बेसिस पे ट्रीज और प्लांट को ग्रो कर रहे हैं, प्लांटिंग कर रहे हैं, दैट इज वाई. तो अगर हम वुड को यूज कर रहे हैं तो हम प्लांट को ग्रो और प्लांटिंग भी कर रहे हैं, प्लांट को, यस, प्लांटिंग भी कर रहे हैं और ट्रीज को ग्रो भी कर रहे हैं. इन दैट मैनर यू कैन से दैट द वुड इज रिन्यूएबल रिसोर्सेज ऑफ एनर्जी. द सिक्स पॉइंट इज हाइड्रोजन. Hydrogen, it is used as a, it is very good source of energy because it does not create a pollution. The pollution create nahi karti hai and produce the maximum energy of burning also. Hydrogen use kar, yes, the maximum energy on burning we use or produce hoti hai. Hydrogen has a potential to be the answer to all the energy and the fuel troubles. Technological is currently being developed to fully utilize hydrogen efficiency. हम लोग अभी तक जो टेक्नोलॉजी में करंटली जो यूज हो रही है, डेवलप हो रही है, फुली यूटिलाइज हाइड्रोजन एफिशियंसी यूज कर रहे हैं, हाइड्रोजन को यूज कर रहे हैं. दिस इज ऑल्सो अ सोर्स ऑफ एनर्जी. एल्कोहल. एल्कोहल हैज मैनी कमर्शियल एंड मेडिकल पर्पज. इट कैन बी यूज फॉर प्रोड्यूसिंग एनर्जी. इट कैन बी ऑब्टेन वाइल मेकिंग शुगर फ्रॉम द शुगर केन ऑल्सो. Thus, it is very cheap source of the energy. A mixture of petrol and alcohol. A mixture of petrol and alcohol is being used as a fuel in the automobiles. This mixture is called gasohol. यानी कि हम मिक्सर किसका कर रहे हैं, पेट्रोल एल्कोहल का. इसे इसको क्या बोला, गैसोहल, राइट. बिकॉज यस, ऑटोमोबाइल्स में इन दोनों का मिक्सर यूज कर रहे हैं एज अ फ्यूल.
alcohol and petrol ka. The third point is we will discuss all these query in the last 10 minutes. The 8 point we have to finish, 10 points are there. I have to finish 8, that is air. All living things need air to breathe. Sabko malum hai, air is very important for respiration, for breathing purpose. All living things need air. Therefore, air is a very important natural resource. It's very clear. 9, water. All living things need water to, in order to survive also. Survive karne ke liye sabko pani bhi chahiye, hawa bhi chahiye. And the water cycle means we will essential never run out of the water. Hum kabhi bhi pani jo hai, this natural resources, they'll never run out of the water. But we must be careful not to pollute water. Hume lekin careful hona chahiye, pani ko hume pollute nahi karna chahiye. Pollution nahi karna chahiye. And make it usable. Usko use karna chahiye and reuse also. Drinking and clean water are already scarce in the world. Now next is soil. It is very important resources as this is the layer where the plants grow. Soil is very important also resources because jahan pe plant grow karte hain, that is also important. We all need food in order to survive. Hame survive karne ke liye jaise ki pani aur air ki zarurat hai, waise food ki bhi zarurat hai. Aur food kahan grow karta hai? Soil mein. We all need food to order to survive. We get most of our food from the crops grown in the soil. So all these are the 10 points we have already discussed. These all are natural resources, renewable resources, natural and renewable. Now the next topic is non-renewable resources. We are not coming on that. Hum next chapter, next usme karenge. Now the time is very short. I am coming back to you one by one. Any query? Yes, raise your hands. Raise your hands if you have a query. Raise your hands. Everyone got it? No query at all. No query at all. Rahul, Naina, Anya, Kartik, Sanskar. Raise your hands. Okay. Nishu. Nishu, rename it. मैं आपको यस आई एम गोइंग टू रीनेम इट निशु राइट निशु ओके यस गरिमा यस गरिमा गरिमा त्यागी गरिमा मैम असाइनमेंट व्हिच चैप्टर विल कम द चैप्टर व्हिच चैप्टर आई टॉट यू व्हिच चैप्टर आई टॉट यू टेल मी चैप्टर 4 मैम चैप्टर 4 विल कम ऑल यस मैम इन द कमिंग सैटरडे सैटरडे आ रहा है एवरीवन लिसन टू मी ये जो चैप्टर 4 मैंने टॉट मैंने आपको पढ़ाया है ठीक है That chapter only in the assessment. And in the previous, जो आपने 1, 2, 3 chapter पढ़ा है, उसकी worksheets already in the portal. You will get from the e-portal link. Right, Garima? Okay, ma'am. Yes. Now, Vaishnavi Goswami. Yes, Vaishnavi. Yes, Vaishnavi. Tell me what's the problem. Ma'am. क्वेश्चन आंसर्स यू विल गेट इन बिटवीन टू डेज में अपलोड कर दूंगी यू विल गेट फ्रॉम द ई पोर्टल Right. Okay. One or two days question, Goswami. आपको after the 2 days you will get it. Is it okay? But otherwise the assessment will come in the form of MCQs or fill-ups only. Is it fine, everyone?
सभी स्टूडेंट्स को बता रही हूँ कि यू हैव टू लर्न द चैप्टर इन द शॉर्ट. ये ऐसा नहीं कि लॉन्ग क्वेश्चन और शॉर्ट क्वेश्चन नहीं आएंगे. द शॉर्ट एंड वेरी शॉर्ट क्वेश्चन विल नॉट, वेरी शॉर्ट आ सकते हैं बट द शॉर्ट एंड लॉन्ग क्वेश्चन विल नॉट कम इन द असेसमेंट. सो यू हैव टू रीड द चैप्टर फुल, राइट. आप पूरा चैप्टर पढ़िएगा ताकि आपको एमसीक्यूज और फिलअप करने में इजी हो. इज इट ओके? यस पीयूष. पीयूष हमने, पीयूष एनी क्वेरी? नो मैम. नो असेसमेंट जो टेस्ट आएगा आपका, जो भी असेसमेंट होगा इन द सैटरडे को, द कमिंग सैटरडे, द ऑब्जेक्टिव विल कम, एमसीक्यूज विल कम, ओनली फिलअप्स विल कम, राइट. सो यू हैव टू लर्न थॉरली द चैप्टर. ओके मैम. आयुष. यस आयुष. आयुष एनी प्रॉब्लम? आयुष हा. नो मैम. आयुष गॉट इट द चैप्टर? अभी आपको समझ में आ रहा है? आर यू गेटिंग द? कोई प्रॉब्लम हो तो यू कैन डिस्कस मी. ओके मैम. यू कैन डिस्कस टू मी कोई भी प्रॉब्लम हो. अन्या. यस अन्या. अनाया सॉरी. यस अनाया. नो प्रॉब्लम. नो प्रॉब्लम एट ऑल. आर यू गेटिंग दिस चैप्टर? यस मैम. यस अर्षित. गरिमा त्यागी. नो प्रॉब्लम एट ऑल. तपंशी. सृष्टि. यस. यू कैन आस्क एनी क्वेरी? नो मैम. नो मैम. नो मैम. नो मैम. नो मैम. ओके. आर यू गेटिंग दिस चैप्टर? दिस चैप्टर एंड द प्रीवियस चैप्टर ऑलरेडी गॉट इट? यस मैम. यस मैम. चैप्टर में भी कोई भी प्रॉब्लम हो इन द प्रीवियस चैप्टर यू कैन आस्क मी, बिकॉज इन द जो असेसमेंट आपको सैटरडे को मिलेगा वो मैटर्स एंड नॉन मैटर्स का होगा. मैटर्स एंड नॉन मैटर्स के बारे में असेसमेंट मिलेगा, राइट. ओके मैम. ओके मैम. सो इन द फॉर्म ऑफ एमसीक्यूज यू हैव टू प्रिपेयर लाइक दिस. आप इन बिटवीन चैप्टर पढ़िएगा जिसमें आपको एमसीक्यूज मिल जाए और फिलअप्स, वो सारी एक्टिविटीज पढ़िएगा जो मैंने पढ़ाई हैं, राइट. एक्टिविटीज में भी आ सकते हैं एंड लर्न द केमिकल रिएक्शन आल्सो, राइट. केमिकल रिएक्शन फिलअप में आ सकती है. स्टूडेंट्स आई एम टेलिंग यू जो केमिकल रिएक्शन है, जैसे रिएक्शन ऑफ द मेटल्स विद द डाइल्यूज एसिड, सो उसको एज अ फिलअप कर दूंगी, प्रोडक्ट को फिलअप कर दूंगी. यू हैव टू राइट द प्रोडक्ट नेम और केमिकल फॉर्मूला इन द फिलअप, जैसे कि मैंने प्रोडक्ट में फिल कर दिया, उसको फिलअप के रूप में डाल दिया, राइट. एन ए प्लस एच सी एल वॉट विल फॉर्म? द प्रोडक्ट विल फॉर्म एन ए सी एल एंड बैलेंस ऑल्सो. सो आपकी केमिकल रिएक्शन जो है वो फिलअप के फॉर्म में आ सकती है और एमसीक्यूज विल कम, राइट. सो लॉन्ग क्वेश्चन एंड शॉर्ट क्वेश्चन विल नॉट कम, राइट. और अगर मैंने आपसे पूछा जैसे लाइक दिस क्वेश्चन की मतलब यू कैन आस्क, आई कैन आस्क कि रिएक्शन ऑफ द मेटल जब डाइल्यूट एसिड तक जब मेटल रिएक्ट करते हैं तो क्या बनते हैं. नॉट गिविंग द एग्जाम्पल, एग्जाम्पल नहीं देना है आपको, आपको बताना है कि उसमें बनेगा क्या. तो क्या बनता है? मेटल ऑक्साइड, मेटल सॉल्ट बनता है. यू हैव टू गिव द आंसर मेटल सॉल्ट एंड हाइड्रोजन गैस आर ऑल्सो फॉर्म. व्हेन द मेटल रिएक्ट्स विद द डाइल्यूट एसिड व्हाट विल कम, व्हाट विल द प्रोडक्ट विल मेक? तो आपका आंसर होगा मेटल सॉल्ट एंड हाइड्रोजन गैस आर फॉर्म, राइट. एंड व्हाट इज द फॉर्मूला ऑफ नाइट्रिक एसिड? सो HNO3. लाइक दिस. This short questions, very short questions, and MCQs will come in the form of fill-ups also. जैसे मैंने